हे गाइस व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस आज हम करने वाले 55,000 में आने वाले एक पूरी तरह से गेमिंग स्ट्रीमिंग पीसी बिल्ड। और इस जो कि पीसी बिल्ड के ऊपर आप तीनों ही काम कर सकते हो। एक तो आप गेमिंग बड़े आराम के साथ कर सकते हो, एक तो यहाँ पर आप एडिटिंग बड़े आराम की तरफ से कर सकते हो, और साथ ही साथ अगर आपके मन में आता है कि मुझे स्ट्रीमिंग भी करना है तो वो भी आप इस जो कि पीसी बिल्ड के साथ कर सकते हो। वो भी बड़े ही प्यार के साथ, आपको कोई भी लैगिंग या फिर स्टटरिंग वगैरह होते हुए आपको बिल्कुल भी नजर नहीं आएगी। और इस जो कि पीसी बिल्ड के साथ आप जितने भी जो अभी मॉडर्न AAA टाइटल आ रहे हैं तो उसमें आप हाई टू अल्ट्रा में मतलब 80 to 100 प्लस आपको एफपीएस यहाँ पर आपको मिलने वाले। इतना ज़्यादा फ्यूचर प्रूफ और इतना ज़्यादा ताकतवर ये जो कि गेमिंग पीसी बिल्ड होने वाला है। तो अगर आप 1080p लेवल की अल्ट्रा तक या फिर मतलब हाई गेमिंग करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए परफेक्ट रहेगी और ये पीसी बिल्ड आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है। अब यार अगर आप इंडिया में देखेंगे तो अभी लॉकडाउन चल रहा है, तो इसी वजह से आप है ना मतलब पीसी बिल्ड बाय नहीं कर सकते, यानी कि जो पीसी पार्ट्स है उसे आप खरीद नहीं सकते हो। लेकिन हाँ, ये वीडियो में बेसिकली उसी के लिए लेके आ रहा हूँ क्योंकि काफी सारे लोग घर में बैठे हैं और वो सोच रहे हैं जैसे लॉकडाउन खत्म हो जाएगा तो वैसे हम जो कि पीसी बिल्ड करने वाले हैं। तो उस हिसाब से यहाँ पर इस वीडियो को देखकर आप ये अंदाजा लगा सकते हो कि आपको कौन से पार्ट्स के साथ जाना है और आपको एक पीसी बिल्ड है वो किस तरह से बैलेंस तरीके से बाय करना है, उसके बारे में आप यहाँ पर से पूरी तरह से इंफॉर्मेशन ले सकते हो। और इन सारे जो भी मैं यहाँ पर से पार्ट्स बताने वाला हूँ उन सारे ही आपको अमेजोन पर देखने के लिए मिल जाएंगे। तो जैसे ही आप इस जो कि लॉकडाउन खत्म हो जाएगा तो वैसे अब जो अमेजोन से इसको ऑर्डर करके, या फिर अगर आपके पास नजदीक में ऐसे कोई बड़े से मार्केट है तो वहां पर जाकर आप इस जो कि पीसी बिल्ड को लेकर आप अपने घर में बड़े आराम के साथ इस जो कि असेंबल कर अपनी गेमिंग स्ट्रीमिंग एडिटिंग है वो आप कर सकते हो। तो चलिए, बहुत हो चुकी इंफॉर्मेशन, अब जान के लेते कि पीसी बिल्ड किस तरह से करना है और साथ ही साथ यहाँ पर किस तरह से पार्ट्स है हमें चूज करने हैं, और साथ ही साथ यहाँ पर हमारे जो कि 55,000 में हमने कौन कौन से ऐसे जो कि पार्ट्स यहाँ पर इंक्लूड किए हैं। तो करते हैं इस वीडियो को शुरू, लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को एक लाइक यार जरूर कर देना। साथ ही साथ ऐसे ही गेमिंग और पीसी मतलब कंटेंट में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन के ऊपर आपको क्लिक कर देना पड़ेगा। तब जाकर आपको जब भी मैं नई पीसी और गेमिंग रिलेटेड वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो नीचे में आपको मस्त सा सब्सक्राइब सा लाल कलर में ऐसे बटन देखने के लिए मिल रहा होगा, उसे प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। और यार आप देख ही रहे हो मतलब अभी समर चालू है और उस हिसाब में अभी दोपहर में मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो काफ़ी ज़्यादा पसीना भी आ रहा होगा, आपको दिखाई भी दे रहा होगा। तो यार इसी मेहनत के लिए अप्रिशिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक भी यार जरूर कर देना। तो चलिए यार वीडियो को शुरू करते हैं। और यहाँ पर कौन सा पार्ट मैंने क्यों यहाँ पर से लिया है उसकी भी इंफॉर्मेशन इसी मतलब उस पार्ट के साथ ही मैं आपको बताऊंगा। तो हो सकता है वीडियो थोड़ी सी लंबी हो, क्योंकि आपको पता ही रहेगा मैं हमेशा ही वीडियो बनाता हूँ तो थोड़ी सी लंबी हो जाती है, क्योंकि वहाँ पर मैं पूरी तरह से इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं ये वीडियो है ना 5 मिनट में भी खत्म कर सकता हूँ, लेकिन यार मुझे वो नहीं करना है, आपको एक प्रॉपर नॉलेज मुझे आपको देने, उसी वजह से ये मैं वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है। तो चलिए यार बात करते हैं हमारे प्रोसेसर के बारे में। और यहाँ पर प्रोसेसर हम इस जो कि पीसी बिल्ड में यूज करने वाले वो है Ryzen 5 2600, और ये प्रोसेसर आता है सिर्फ 11,000 रुपए के प्राइस सेगमेंट में आपका अमेजोन के ऊपर, या फिर अगर आपके पास नजदीक कोई शॉप है वहां पर जाकर आप इसे परचेस कर सकते हो। अब यहाँ पर आप लोग बोलेंगे कि Ryzen की 3rd जनरेशन आई है, तो वहां पर आप Ryzen 5 3600 क्यों यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया है, जबकि वहां पर थोड़ी सी और परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिल सकती है। अब यहाँ पर अब गाइज ये नहीं देखना है कि आपको 3rd जनरेशन है या फिर 2nd जनरेशन, आपको ये नहीं देखना है, आपको ये देखना है कि परफॉर्मेंस किस में आपको अच्छी देखने के लिए मिल रही है, प्राइस अगर कंपेयर करते हो तो उस हिसाब से। अब देखिए Ryzen 5 2600 है वो हमें काफी ज्यादा कम प्राइस सेगमेंट में देखने के लिए मिल रहा है। वही अगर आप Ryzen की 3rd जनरेशन में देखेंगे तो Ryzen 5 3600 है, उसके लिए आपको ज्यादा पैसे देने पड़ेंगे। और अगर प्राइस गैप देखेंगे ना तो काफी ज्यादा आ जाता है। और वहां पर परफॉर्मेंस गैप अगर आप देखेंगे ना तो सेम यहाँ पर जितने भी हमने कंपोनेंट यूज किए उसी अगर Ryzen 5 3600 लगाएंगे तो जो आपको गेमिंग में FPS में गैप देखने को मिले वो सिर्फ 4 या फिर 5 FPS का ही होगा। तो उतना कुछ जो कि डिफरेंस नहीं है, मतलब गेमिंग में इतना ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं, लेकिन प्राइस में आपको काफी ज्यादा डिफरेंस आ रहा है। तो उस केस में हम यहाँ पर Ryzen 5 2600 ही यूज करेंगे, और बाकी की जो भी बचने वाले पैसे उसमें हम एक अच्छे ग्राफिक्स कार्ड में लगाएंगे या फिर रैम में लगाएंगे या फिर हमारे SSD में लगाएंगे। उससे जो भी हमें एक अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा ना तो उस हिसाब से जो 3 या फिर 4 FPS का आपको गैप मिल रहा था वो भी खत्म हो जाएगा। तो ये बात आप मन में समझ लीजिए कि आपको यहाँ पर 2nd जनरेशन या फिर 3rd जनरेशन देखना नहीं, यहाँ पर आपको ये देखना है कि प्राइस के हिसाब से कहाँ पर हमें FPS है मतलब जो परफॉर्मेंस है वो हमें कहाँ पर अच्छी देखने के लिए मिल रही है। तो यहाँ पर हम यूज करेंगे Ryzen 5 2600, जहाँ पर हमें 6 कोर 12 थ्रेड्स यहाँ पर हमें मिल जाते हैं, जिस हिसाब से हमारी गेमिंग एडिटिंग और जो स्ट्रीमिंग में काफ़ी अच्छी तरीके से होने वाले। अब चलिए यहाँ पर से बात करते हैं हमारे मदरबोर्ड के
बारे में, तो मदरबोर्ड में मैंने चूज़ किया है ऑरोस का B450M मदरबोर्ड, जो कि आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छा और प्रीमियम दिखने वाला स्मार्टफोन, मतलब जो मदरबोर्ड है। सारे में स्मार्टफोन के ऊपर ज़्यादा वीडियो बना तो इस वजह से स्मार्टफोन मेरा निकल जाता है। सो यहाँ पर हम जो कि ये वाला मदरबोर्ड यूज़ करेंगे। यहाँ पर आपको 4 रैम स्लॉट मिल जाते हैं, RGB के हेडर मिल जाते हैं, साथ ही साथ M.2 SSD का स्लॉट भी मिल जाता है, और वहाँ पर आपको प्री अप्लाइड हीट स्ट्रिंग का एक जो कि कवर भी आपको मिल जाता है, जिस हिसाब से अगर आपके SSD मतलब जो ट्रांसफ़र करते हैं और हीटअप वगैरह हो जाते हैं ना, उसके भी हीट अच्छी तरह से यहाँ पर डिसिपेट होने वाले। और इस जो कि मदरबोर्ड को देखेंगे तो इसके VRM सेक्शन भी काफ़ी अच्छे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो उस हिसाब से अगर आप इस प्रोसेसर को ओवरक्लॉक करना चाहते हो Ryzen 5 2600 को, तो वो भी आप इसमें काफ़ी आराम तरीके से कर सकते हो, और साथ ही साथ यहाँ पर आपको और कुछ जो कि प्रॉब्लम नहीं आने वाले। और साथ ही साथ ये मतलब आउट ऑफ द बॉक्स में Ryzen की 3rd जनरेशन के साथ भी आता है। तो अगर आप इसके साथ Ryzen की 3rd जनरेशन का प्रोसेसर भी लगाना चाहते हो तो वो भी बड़ी आराम के साथ आप जो कि कर सकते हो। 22 अपडेट की कोई भी झंझट यहाँ पर आपको नहीं मिलेगी। और अगर इसके प्राइसिंग की बात करते हो तो ये अभी मार्केट में आपको देखने के लिए मिलेगा लगभग 8,000 रुपये के प्राइस सेगमेंट में। तो 8,000 रुपये के प्राइस टू परफॉर्मेंस वाइज देखा जाए तो काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो ये तो बात हो चुकी मदरबोर्ड के बारे में। अब यहाँ पर से बात करते हैं हमारे मेन वो जो कि काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल पार्ट के बारे में, जो है यार ग्राफिक कार्ड। अब इस जो कि ग्राफिक्स कार्ड के बारे में ना काफ़ी सारे लोग कन्फ्यूजन होते हैं, और काफ़ी सारे लोग ना काफ़ी गलतियाँ कर देते हैं यहाँ पर। एक तो क्या कर देते हैं कि बजट नहीं होता है, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा लो एंड ग्राफिक्स कार्ड लगा जाते हैं, या फिर जिसका बजट होता है या फिर उनको पता नहीं होता है तो वो काफ़ी ज़्यादा हाई एंड वाला जो ग्राफिक्स कार्ड है ना Ryzen 5 2600 के साथ पेयर कर देता है, जिस वजह से आपको बॉटम लैग देखने के लिए मिल सकता है। तो उस हिसाब से आपको एक परफेक्ट ग्राफिक्स कार्ड चूज करना पड़ेगा, जिस हिसाब से आपको जो परफॉर्मेंस है और बटन लैग वगैरह ऐसी चीज़ें ना हो। तो यहाँ पर से हम यूज करने वाले Inno3D की तरफ से आने वाले 1660 सुपर वाला ग्राफिक्स कार्ड, जो कि देखेंगे इस जो कि प्राइस सेगमेंट के हिसाब से तो वन ऑफ द बेस्ट कार्ड है। अगर आप 1080p लेवल की अल्ट्रा तक गेमिंग करना चाहते हो, आने वाले जितने भी जो मॉडर्न AAA टाइटल है और अभी जो करंट में चल रहे उसमें अगर आप खेलना चाहते हो तो। अब इस जो कि ग्राफिक्स कार्ड की प्राइसिंग की बात करें तो 8,500 के आसपास की जो प्राइस देखने के लिए मिल जाएगी। Inno3D के ब्रांड की तरफ से आता है। Inno3D काफ़ी अच्छा ब्रांड है, काफ़ी ज़्यादा ट्रस्टेड ब्रांड है, तो आप इसके साथ जा सकते हो। साथ ही साथ ये ग्राफिक्स कार्ड आता है GDDR6 वीडियो मेमोरी कार्ड के साथ में, तो यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पर आपको वीडियो मेमोरी मिलती है वो 6 GB की मिल देती है। तो यहाँ पर भी आपके जितने भी जो गेमिंग है वो आप बड़े आराम के साथ यहाँ पर आप कर सकते हो, और मतलब काफ़ी अच्छा ग्राफिक्स कार्ड है। अगर आप इस प्राइस सेगमेंट में देखते हो और 1080p लेवल की गेमिंग करना चाहते हो तो ये आपके लिए एक परफेक्ट ऑप्शन होने वाला है। तो यहाँ पर आप ज़्यादा भी हाई एंड वाला ग्राफिक्स कार्ड मत यहाँ पर पेयर कीजिए, और काफ़ी ज़्यादा लो एंड वाला भी ग्राफिक्स कार्ड मत पेयर कीजिए। एक परफेक्ट चॉइस कर लीजिए, अपना CPU और GPU उसका एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन बना है। अब यहाँ पर से देखते हैं ना Ryzen 5 2600 और इस जो को मतलब ग्राफिक्स कार्ड को देखते हो तो परफेक्ट एक जो कि कॉम्बो बन जाता है। तो इस तरह से आपको कॉम्बो यहाँ पर चूज करना है। तो यहाँ पर बात हो चुकी है हमारे ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं और आगे के पार्ट्स के बारे में जानते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको इस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करना है, साथ ही साथ चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन प्रेस करना है, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके बारे में या फिर गेमिंग के रिलेटेड काफी ज्यादा वीडियोस पोस्ट करते रहते हो। और आप देख ही सकते हो यार काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन से भरी हुई वीडियो रहती है, तो यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो चलिए अब बात करते हैं रैम्स के बारे में। तो रैम्स में यहाँ पर से मैंने चूज किया जो है Corsair Vengeance LPS DDR4 वाली रैम। मैंने 8 GB की 2 स्टिक बाय की है, क्योंकि यहाँ पर हमें चाहिए डुअल चैनल मेमोरी, क्योंकि Ryzen के जो जितने भी प्रोसेसर है वो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब डुअल चैनल वाली मेमोरी को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। इस वजह से हमने इस वाले रैम को चूज किया। और साथ ही साथ इसकी मेगाहर्ट्ज की बात करें तो 3000 मेगाहर्ट्ज के ऊपर है जो कि क्लॉक है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको मतलब पूरी तरह से देखेंगे ना तो 8 GB की 2 स्टिक है, तो यहाँ पर हमारे पूरी तरह से सिस्टम में 16 GB की रैम होने वाली है। तो अगर आप अपग्रेड भी करना चाहते हो बाद में, अगर आप लगता है 16 GB आपको कम पड़ रहे तो आप इसे अपग्रेड भी कर सकते हो। अच्छी रैम से तो आप इसके साथ जरूर जा सकते हो, जो कि आपको प्राइस टू परफॉर्मेंस मिलती है वो इसमें काफी ज्यादा अच्छी दी गई है। अब चलिए बात करते हैं अगले कंपोनेंट के बारे में, जो है हमारा पावर सप्लाई। और पावर सप्लाई के बारे में देखते हो तो Corsair एक जो कि ऐसा ट्रस्टेड ब्रांड की तरफ से आने वाले VS 550 वाट के हम जो कि एक पावर सप्लाई यूज करने वाले। एक जो कि ये मॉड्यूलर पावर सप्लाई नहीं है, और मैं बोलूँगा इतना ज़्यादा मतलब मॉड्यूलर सेमी मॉड्यूलर के ऊपर आपको ध्यान देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इतनी जो थी ज़्यादा कुछ जो कि वायरस नहीं होती है, और आप उसे पूरी तरह से सील करने वाले अपने जो कि कैबिनेट के साथ में। तो यहाँ पर आपको सेमी मॉड्यूलर या फिर मॉड्यूलर पावर सप्लाई के ऊपर देखना नहीं है। ये हम जो कि एक नॉर्मल सी पावर सप्लाई यूज़ करने वाले। और इस जो कि PC के पावर रिक्वायरमेंट को देखते हुए हमने यहाँ पर 550 वाट का लिया है, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर प्रूफ है। अगर इसमें आप कोई भी दूसरा ग्राफिक्स कार्ड लगाना चाहते हो तो भी मोर देन
स्पेसिफिकेशन इनफ है, आप इसके साथ जा सकते हो। और ये कौन सी तरह से एक ब्रांड की तरफ से आता है, 3 ईयर की वारंटी मिल जाती है, तो और क्या चाहिए एक जो कि पावर सप्लाई को देखते हुए, तो ये आप इसके साथ जरूर जा सकते हो। अब अगले कंपोनेंट के बारे में जान लेते हैं, जो है हमारा कैबिनेट। तो कैबिनेट में यहाँ पर से मैंने चूज किया है एंटेक का DF500 RGB। तो यार इस कैबिनेट की तरफ देखते हुए आपको है ना आयरन मैन की है ना फील जरूर आएगी, क्योंकि जो पूरा आगे की तरफ जो उन्होंने डिजाइन दी गई ना, तो वो हमारे आयरन मैन की तरह ही दिखने के लिए मिल जाए, तो जो यार मुझे काफी ज्यादा पसंद है। और साथ ही साथ 3 RGB फैन दिए गए हैं, साथ ही साथ बैक साइड में आपको एक नॉन RGB फैन दिया गया है। तो मतलब जो बिल क्वालिटी देखा जाए या फिर जो हमारा एयर फ्लो है ना इस जो कि कैबिनेट के साथ में, वो यार काफी ज्यादा अच्छा देखने के लिए मिल जाता है। और साथ ही साथ इतने ज्यादा कम प्राइस सेगमेंट में आने वाला ये कैबिनेट है, लेकिन फिर भी इसकी जो लुकिंग है ना वो आपको प्रीमियम यहाँ पर लगने वाले है। तो मेरे हिसाब से काफी ज्यादा अच्छा ये जो कैबिनेट है, आप इसके साथ जरूर जा सकते हो। मेरा तो काफी ज्यादा पर्सनली फेवरेट ये वाला कैबिनेट है। अब चलिए बात करते हैं स्टोरेज के बारे में। वो स्टोरेज के मामले में मैं हमको हमेशा ही सजेस्ट करूंगा कि आप कॉम्बो के साथ जाना, यानी कि SSD भी इंक्लूड करना और हार्ड डिस्क भी इंक्लूड करना। इस वजह से क्या होगा कि आपकी परफॉर्मेंस है वो तो काफी अच्छी होने वाली है, और साथ ही साथ आपके पैसे वो भी आपके काफी ज्यादा सेव होने वाले। तो यहाँ पर आप SSD में M.2 की 240 GB की SSD ले सकते हो, और साथ ही साथ 1 TB के हार्ड डिस्क यहाँ पर इंक्लूड करेंगे, जो कि WD ऐसे जो कि ट्रस्टेड ब्रांड की तरफ से आते हैं। तो आप WD के साथ जा सकते हो और आपके लिए एक परफेक्ट यहाँ पर स्टोरेज का ऑप्शन आप ले सकते हो। तो ये थे हमारे पूरी तरह से कंपोनेंट, जहाँ पर हमने एक लेवल के साथ एक जो कि है ना मतलब बैलेंस के साथ सारे कंपोनेंट यहाँ पर हमने चूज किए, जो यार आपको काफी ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दिला कर देते अपने जो प्राइस के हिसाब से देखते हो। और साथ ही साथ जो बिल क्वालिटी ओवरऑल जो परफॉर्मेंस चाहिए होती है ना, वो इसमें जितने भी मैंने कंपोनेंट बताए उसमें आपको भर भर कर देखने के लिए मिल जाते हैं। अब हमारा ये जो कि पूरी तरह से पीसी बिल्ड कंप्लीट हो चुका है। अब इसे आप असेंबल करेंगे, और असेंबल करने के बाद जैसे आप जो कि गेम इसमें चलाओगे तो आप 1080p लेवल तक 80 टू मेरे हिसाब से 100 FPS तक आप इसमें गेम से खेल सकते हो, जहां पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। तो यहाँ पर जितने भी मैंने पार्ट बताए उसे आप लिख कर रख सकते हो, या फिर इस वीडियो को आप डाउनलोड कर रख सकते हो। जैसे लॉकडाउन खत्म हो जाएगा तो इस वीडियो को आप देख सकते हो, या फिर जो भी पार्ट्स आपने लिख कर रखी है उसे देखकर आप Amazon से डायरेक्टली इसे बाय कर सकते हो, और अपने लिए एक अच्छा खासा 1080p लेवल का हाई टू अल्ट्रा लेवल की गेमिंग करना चाहते हो, तो ये आपके लिए गेमिंग पीसी बिल्ड परफेक्ट होने वाला है। तो इस वीडियो के साथ इतना ही। जितने भी जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन ली और पार्ट्स हमने क्यों यहाँ पर से लिए हैं उसके बारे में भी पूरी तरह से मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है। तो अगर मेरी इस इन्फॉर्मेशन आप अप्रिशिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक यार जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन उस पर यार जरूर प्रेस कर देना। तो मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट ऐसी इन्फॉर्मेशन भरी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए खुश रहे एंड गुड बाय।